एक्सपायर है क्या सर? भाई हम लोग अभी वंदे भारत में हैं, जो कि पटना से चल के टाटा नगर तक जाती है। ये इन्होंने रात का भी डिनर सर्व किया था अपने को। और ये दही में ये आप देख रहे हो कितने सारे कीड़े आपको दिख रहे होंगे, देखो। और ये सिर्फ एक खाने का हाल नहीं है, ये सारे खाने का वही हाल है। आप देखो इस थाली में भी लोगों ने खाया है, इसमें भी कीड़ा चल रहा है। और ये वंदे भारत की ट्रेन है। अभी कंप्लेन करने के लिए बोला गया है पेंट्री में या मैनेजर को आने के लिए, बट अभी तक आए नहीं है।